फ्रेंड नमस्कार गुड मॉर्निंग मु प्रभाकर आपण देखुछंती ओडिया शक्ति टीवी। आज नवेम्बर 22 तारिख चलंतु जानि नवा आज दिनर टॉप न्यूज अपडेट देश विदेश ठू आरंभ करी ओडिशार समस्त गुरुत्वपूर्ण खबर जानि पारिबे। सेथिपई आपण को अनुरोध वीडियोटी शेष जाए निश्चय देखिबे, वीडियो को लाइक करिबे जहा द्वारा आज दिनर टॉप न्यूज अपडेट जानि पारिबे। परवर्ती खबर आज कंधमाल गस्तरे जिबे माननीय मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक। गस्त अवसर में कंधमाल जिलावासी को स्वास्थ्य कार्ड प्रदान करने सहित 300 कोटी टंकार विभिन्न प्रकल्पर शिलान्यास करेंगे बोली खबर मिली। परवर्ती खबर 2019 तुलन में देश में 2020 मसीह 7% बढ़ी आत्महत्या मामला। सेपटे 2020 मसीह घरोई कलह ओडिशा रे 4506टी आत्महत्या मामला आसी। सहित आत्महत्या मामला ओडिशा रे 62% वृद्धि पाई जना पड़ी। परवर्ती खबर केंद्र सरकार अवसर प्राप्त कर्मचारी मानक पई एक खुशी खबर आसी। कारण नवेम्बर मास पई पेंशन सहित अवसर प्राप्त कर्मचारी माने 4 मासर बकाया पेंशन पाई परिबे। ताहा सहित महंगा भत्तार मध्य लाभ मिलिबो बोली जणा पड़ी। परवर्ती खबर सजाग नाहंती कि ओडिशा सरकार गोटिए परे गोटिए अंचल दखल करने को प्रयास करुछि आंध्र प्रदेश। कारण कोटिया परे देवमाली उपरे आंध्र प्रदेशर नजर रही। सेपटे कड़ा सुरक्षा व्यवस्था कला कोरापुट जिला प्रशासन बोली जना पड़ी। परवर्ती खबर कृषि आईन को नहीं केंद्र सरकार एवं बड़ पदक्षेप नेबा को जाउचंती। कारण नवेम्बर 24 तारिख में मोदी मंत्रिमंडल कृषि आईन प्रत्याहार प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान करेंगे। सेपटे बुधवार दिन केंद्र मंत्रिमंडल बैठक अनुष्ठित होब बोली जना पड़ी। परवर्ती खबर 50टी ट्रेन को बातिल करागला। सूचना अनुसार जदि आपण ट्रेन यात्रा करुचंती ताहला आपणक पई गुरुत्वपूर्ण खबर। प्रबल वर्षा पई आंध्र को गड़बनी कौन सी ट्रेन। आंध्र प्रदेश को जीवाक थिबा समस्त ट्रेन को बातिल कर दिया जाइथिबार जना पड़ी। परवर्ती खबर विदेश रे भी करि हबो आधार कार्ड रो व्यवहार। सूचना अनुसार बढ़िबो आधार कार्ड रो व्यवहार। एही कार्ड को एक अंतर्जातीय डिजिटल परिचय मानक भावे परिणत करिबा पई अभियान आरंभ करचंती मोदी सरकार। सेपटे पूर्व अपेक्षा अधिक काम रे जेपरी आधार कार्ड रो उपयोग होई परिबो सेथिलागी भारत और विदेशर विशेषज्ञ माने आलोचना करिवे बोली जणा पड़ी। परवर्ती खबर छात्र छात्री पई बड़ अपडेट। आज ठारू अनिर्दिष्ट दिन पई बंद हैला स्कूल कॉलेज। सूचना अनुसार दिन को दिन वायु प्रदूषण वृद्धि पाउछि। फल दिल्ली सरकार आज ठारू अनिर्दिष्ट काल पई समस्त स्कूल कॉलेज को बंद करिथिबार जना पड़ी। परवर्ती खबर होटेल एथर प्रेमी जुगल को बांधि पारिबो नाही पुलिस। कारण साबालक युवक एवं युवती अविवाहिता होइथिले मध्य परस्पर सहमति रे शारीरिक संपर्क रखि पारिबे। तेबे एहा मौलिक अधिकार अटे बोली सुप्रीम कोर्ट कहिसंती। हेले एथिपई किछि शर्त रखा जाइछि। उभय युवक युवती साबालक होइथिबा दरकार बोली जणा पड़िछि। परवर्ती खबर 2 राष्ट्रायत्त टेलीकॉम कंपनी बीएसएनएल और एमटीएनएल रो प्राय 6टी संपत्ति को मोदी सरकार नीलाम करिबे। सेपटे नीलाम हबाकु थिबा संपत्ति गुड़िकर मूल्य प्राय 970 कोटी टंका हबो बोली जणा पड़िछि। परवर्ती खबर ममिता मेहर हत्या मामलार मुख्य अभियुक्त गोविंद साहुर हैंडराइटिंग जांच करा जिवो। तेबे एहाकु नै अभियुक्तक वकील विरोध करिसंती। तेबे आसंता 24 तारिख में परवर्ती शुणाणी करा जिवो बोली जणा पड़िछि। खबर सुप्रीम कोर्ट को पक्षरु एक गुरुत्वपूर्ण राय प्रदान करा जाइछि। कारण मोटर दुर्घटना रे जे कोनोसी मते क्षतिपूरण देबा को बीमा कंपनी गुडी को कहा जाइछि। एहा द्वारा बीमा कंपनी को बड़ झटका लागे थिबार जणा पड़िछि। परवर्ती खबर आज लखनऊ रे चासी माने महापंचायत आयोजन करिवे। सही परी एमएसपी पाई गोटिए आईन और आंदोलन बेले चाषी नारे करा जाइथिबा मामला प्रत्याहार करने को दाबी करिथिबार जणा पड़िछि। परवर्ती खबर सरकारी साधारण बीमा कर्मचारी पई खुशी खबर। कारण सरकारी साधारण बीमा कंपनी गुड़िकर 60,000 कर्मचारी दरमा 15% पर्यंत वृद्धि हो पारे बोली जणा पड़िछि। परवर्ती खबर जनधन योजना रे लोकंक ठारू आदाय करा जाइथिबा शुल्क टंका ए पर्यंत फेराइलानी एसबीआई बैंक। कारण
2017 ଡିସେମ୍ବରରୁ 2019 ମଧ୍ୟରେ ଜନଧନ ଯୋଜନା ଖାତାଧାରୀଙ୍କ ଠାରୁ ଡିଜିଟାଲ ଡିପୋଜିଟରେ ଆଦାୟ କରାଯାଇଥିବା 164 କୋଟି ଟଙ୍କା ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା SBI ଫେରାଇ ନଥିବାର ଜଣାପଡ଼ିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଗରିବ ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ପୁଣି ଆଗକୁ ଆସିଲେ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ। କାରଣ ପୁଣି ଥରେ ମିଳିପାରେ 8 ମାସ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମାଗଣା ରାସନ ଚାଉଳ। ସେଥିପାଇଁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦିଙ୍କୁ ପ୍ରସ୍ତାବ ଦେଇଛନ୍ତି। କାରଣ ଗରିବ କଲ୍ୟାଣ ଅନ୍ନ ଯୋଜନାକୁ ବୃଦ୍ଧି କରିବାକୁ, ଫଳରେ 8 ମାସ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମସ୍ତ ଗରିବ ଲୋକଙ୍କୁ ମାଗଣା ଚାଉଳ ପ୍ରଦାନ କରିବା ପାଇଁ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ପ୍ରସ୍ତାବ ଦେଇଥିବାର ଖବର ମିଳିଛି। ଖବର ପୃଥିବୀକୁ ମାଡ଼ି ଆସୁଛି ବିଶାଳ ଧୂମକେତୁ। ନାସା ଦେଲା ବଡ଼ ସୂଚନା। କାରଣ ଆସନ୍ତା 2ରୁ 3 ଦିନ ମଧ୍ୟରେ ପୃଥିବୀକୁ ମାଡ଼ି ଆସୁଛି ଧୂମକେତୁ, ଯାହାରି ଫଳରେ ପୃଥିବୀର କିଛି କ୍ଷୟକ୍ଷତି ହୋଇପାରେ ବୋଲି ଆକଳନ କରାଯାଇଥିବାର ଜଣାପଡ଼ିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ହଟିଲା ପ୍ରତିବନ୍ଧକ। ଏଥର ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମିଳିବ କିଷାନ ଯୋଜନାର 2ରୁ 4 ହଜାର ଟଙ୍କା। କାରଣ କିଷାନ ଯୋଜନାରେ ବଡ଼ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିଛନ୍ତି ମୋଦି ସରକାର। ପୂର୍ବରୁ ଯେଉଁ ଚାଷୀଙ୍କର କେବଳ 2 ହେକ୍ଟର ବା 5 ଏକର ଜମି ଥିବ ସେମାନଙ୍କୁ କିଷାନ ଯୋଜନାରେ ସାମିଲ କରାଯାଉଥିଲା। ହେଲେ ସରକାର ଏବେ ଏହି ସୀମାକୁ ଉଠାଇ ଦେଇଛନ୍ତି। ଅର୍ଥାତ୍ ଏବେ ଦେଶର ସମସ୍ତ ଚାଷୀ ଭାଇଙ୍କୁ କାଳିଆ ଯୋଜନାରେ ଯେଭଳି ଟଙ୍କା ପ୍ରଦାନ କରାଯାଉଛି, ସମସ୍ତ ଚାଷୀଙ୍କୁ କିଷାନ ଯୋଜନାରେ ଡିସେମ୍ବର 15 ତାରିଖରେ 2ରୁ 4 ହଜାର ଟଙ୍କା ପ୍ରଦାନ କରାଯିବ ବୋଲି ଜଣାପଡ଼ିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଚୀନ ବିରୋଧରେ ଭାରତୀୟ ସେନାର ବୃହତ ବିଜୟ। କାରଣ ଲାଦାଖ ଘାଟିରେ ଭାରତୀୟ ସେନା 15,000 ଫୁଟ ଉଚ୍ଚରେ 76 ଫୁଟ ଲମ୍ବା ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ଧ୍ୱଜା ଲଗାଇଛନ୍ତି। ଏତେ ଉଚ୍ଚରେ ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ଧ୍ୱଜା ଲଗାଇ ସେନା ପାକିସ୍ତାନ ଏବଂ ଚୀନକୁ କଡ଼ା ସନ୍ଦେଶ ଦେଇଥିବାର ଜଣାପଡ଼ିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ନ୍ୟୁଜିଲାଣ୍ଡ ବିପକ୍ଷରେ ବଡ଼ ବିଜୟ ହାସଲ କଲା ରୋହିତ ବାହିନୀ। କାରଣ ଭାରତ 20 ଓଭରରେ 7 ୱିକେଟ ହରାଇ 184 ରନ୍ ସଂଗ୍ରହ କରିଥିଲା। ଫଳରେ ନ୍ୟୁଜିଲାଣ୍ଡକୁ 185 ରନ୍ର ବିଜୟ ଲକ୍ଷ୍ୟ ମିଳିଥିଲା। କିନ୍ତୁ ନ୍ୟୁଜିଲାଣ୍ଡ ଟିମ୍ ମାତ୍ର 17.2 ଓଭରରେ ସମସ୍ତ ୱିକେଟ ହରାଇ 111 ରନ୍ ସଂଗ୍ରହ କରିଥିଲା। ଫଳରେ ଭାରତ 3-0ରେ ସିରିଜ ହାସଲ କରିଥିବାର ଜଣାପଡ଼ିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଗ୍ୟାସ ଦର ବୃଦ୍ଧିକୁ ନେଇ ମୋଦି ସରକାରଙ୍କ ବିରୋଧରେ ବିଜେଡି କରିବ ପ୍ରତିବାଦ। କାରଣ 3 ଦିନ ଧରି ରାଜ୍ୟରେ ଆନ୍ଦୋଳନକୁ ଓହ୍ଲାଇବ ବିଜେଡି। ଆଜିଠାରୁ ବିଜେଡି ପୁଣି ଥରେ ଆରମ୍ଭ କରିବ ବଡ଼ ଆନ୍ଦୋଳନ ବୋଲି ଜଣାପଡ଼ିଛି। ଖବର ରାସନ କାର୍ଡଧାରୀ ଗ୍ରାହକଙ୍କ ପାଇଁ ଏକ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବର ଅଛି। ଯଦି ଆପଣ ମଧ୍ୟ ରାସନ ନେବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି, ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ କରୋନା ଟିକାକରଣର ପ୍ରମାଣପତ୍ର ଦେଖାଇବା ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ। ଯଦି ଆପଣ କରୋନା ଟିକାକରଣର ପ୍ରମାଣପତ୍ର ନ ଦେଖାଇବେ, ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଉ ରାସନ କାର୍ଡରେ ଚାଉଳ ମିଳିପାରିବ ନାହିଁ, ଯାହା ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ଉତ୍ତରପ୍ରଦେଶର ଅଲିଗଡ଼ରେ ଲାଗୁ କରାଯାଇଥିବାର ଜଣାପଡ଼ିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଆସିଲା ନୂଆ ନିୟମ। ଏଣିକି ସ୍ମାର୍ଟ ଜନପଥରେ ଥିବା ଦୋକାନୀଗୁଡ଼ିକ 2ଟି ଡଷ୍ଟବିନ୍ ରଖିବେ। ଗୋଟିଏରେ ଓଦା ଓ ଗୋଟିଏରେ ଶୁଖିଲା ଆବର୍ଜନା ସଂଗ୍ରହ କରାଯିବ। ଏଭଳି ନ କଲେ ମାଲିକ ଠାରୁ ମୋଟା ଅଙ୍କର ଜରିମାନା ସଂଗ୍ରହ କରାଯିବ ବୋଲି ଜଣାପଡ଼ିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ପଞ୍ଚାୟତ ଓ ପୌର ନିର୍ବାଚନ ପୂର୍ବରୁ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ବିଜେଡିକୁ ଲାଗିଛି ବଡ଼ ଝଟକା। କାରଣ ବିଜେଡି ଛାଡ଼ିଲେ 7 ପଞ୍ଚାୟତର 1500ରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ କର୍ମୀ। ସେପଟେ ଏହି କର୍ମୀମାନେ ବିଜେପିରେ ସାମିଲ ହୋଇଛନ୍ତି, ଯାହାରି ଫଳରେ ବିଜେଡିକୁ ବଡ଼ ଶକ୍ତ ଧକ୍କା ଲାଗିଥିବାର ଖବର ମିଳିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ପେନ୍ସନଭୋଗୀମାନଙ୍କୁ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଏକ ବଡ଼ ଆରାମ ଦେଇଛନ୍ତି। ବର୍ତ୍ତମାନ ପତି ପତ୍ନୀଙ୍କ ଅନୁପସ୍ଥିତିରେ ପାରିବାରିକ ପେନ୍ସନ୍ ପାଇଁ ଏକ ନୂତନ ମିଳିତ ବ୍ୟାଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟ ଆଉ ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ ହେବ ନାହିଁ ବୋଲି ଜଣାପଡ଼ିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଆସୁଛି ନିର୍ବାଚନ। ସେପଟେ ମୋଦି ସରକାରଙ୍କ ବିରୋଧରେ ପୁଣି ମୋର୍ଚ୍ଚା ଖୋଲିଛନ୍ତି ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ମମତା ବାନାର୍ଜୀ। ତାହା ସହିତ 22ରୁ 25 ତାରିଖ ମଧ୍ୟରେ ମମତା ବାନାର୍ଜୀ ଦିଲ୍ଲୀ ଗସ୍ତ କରି ବିଭିନ୍ନ ଦଳର ନେତାଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିବେ ବୋଲି ଖବର ମିଳିଛି। ଖବର ଆସନ୍ତା 15 ତାରିଖରୁ କୋରାପୁଟ ଜିଲ୍ଲାରେ ଖରିଫ ଧାନ କିଣା ଆରମ୍ଭ ହେବ। ଏଥିପାଇଁ ଜିଲ୍ଲାରେ 103ଟି ଧାନ ମଣ୍ଡି ଖୋଲାଯିବ। ସେପଟେ ଧାନ କିଣା ବେଳେ ପଡ଼ୋଶୀ ଆନ୍ଧ୍ରପ୍ରଦେଶ ଓ ଛତିଶଗଡ଼ ସୀମା ସିଲ୍ ହେବ ବୋଲି ଖବର ମିଳିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଏଥର ଚୀନ ପାକିସ୍ତାନକୁ ମିଳିବ କଡ଼ା ଟାର୍ଗେଟ। କାରଣ ଭାରତୀୟ ନୌସେନାରେ ସାମିଲ ହୋଇଛି INS ବିଶାଖାପଟ୍ଟନମ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଇଣ୍ଡୋ ପାସିଫିକ ଅଞ୍ଚଳରେ ଭାରତର ଶକ୍ତି ବଢ଼ିବ ବୋଲି ଜଣାପଡ଼ିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ପୁଣି ଲାଗିଲା ଲକଡାଉନ। ସୂଚନା ଅନୁସାରେ
दिनकू दिन यूरोप रे खराब स्थिति सृष्टि कलानी कोरोना आज देशव्यापी जारी होइछि लॉकडाउन। सेपटे यूरोप महादेश रे चतुर्थ और पंचम लहर चलुथिबा बेले आगामी दिन में भारतीय लोकों को सतर्क रहिबाकू परामर्श दिया जाइछि, कारण आगामी दिन में भारत को तृतीय लहर आसुथिबार खबर मिली। परवर्ती खबर भगवान ऋषभदेव जन्मस्थली अयोध्या रे 100 कोटी टंका व्यय निर्मित होबाकू जाउछि भव्य भगवान आदित्यनाथ मंदिर बोली खबर मिली। खबर हरिद्वार रे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल बड़ प्रतिश्रुति कहले क्षमता को आसिले शिक्षा स्वास्थ्य सह मागणा तीर्थयात्रा लोकों को बुलाई नब आम आदमी सरकार बोली जना पड़ी। परवर्ती खबर मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक ओडिशार विकास पई अनेक योजना कार्यकारी करचंती। यासह देशर श्रेष्ठ मुख्यमंत्री भावे मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक परिचित अछंती। तेणु डॉक्टर सुरेंद्र कुमार महांती लिखिथिबा कविता संकलन को मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक उत्सर्ग करथिबार जना पड़ी। परवर्ती खबर जदि आपनक मोबाइल रे एही 7टी एप्लिकेशन अछि ताहले तुरंत डिलीट करंतु, नहले आपनकर बैंक खातारू सब टंका होई जिवो खाली। सूचना अनुसार दिनकू दिन ओडिशा रे साइबर अपराध वृद्धि पाउछि, कारण लोक माने मोबाइल एप्लिकेशन द्वारा टंका हराउछंती। सेपटे 7टी एप्लिकेशन को बैन करिछि गूगल प्ले स्टोर। जदि आपनक मोबाइल रे एही 7टी एप्लिकेशन रहिछि ताहले तुरंत डिलीट करनियंतु, नहले आपनकर बैंक खातारू सब टंका खाली हेबा सहित आपनकर सबु डाटा चोरी हो जाई पारे बोली जना पड़िछि। परवर्ती खबर जदि आपण भारतीय स्टेट बैंक रो ग्राहक तेबे आपनक पई जरूरी खबर, कारण एसबीआई ब्रांच ग्राहकों ठारू सभ्यता आशा करिछि। एणु बैंक को कौनसी कार्य जाउथिबा ग्राहक स्वाभाविक फुल पैंट और शर्ट पिंधि जांतु। यदि आपण बैंक को शर्ट पैंट पिंधि जिबे ताहले आपण को असुविधार सम्मुखीन हवा को पड़िबो, कारण कोलकाता रे एसबीआई बैंक रो ग्राहकों को शर्ट पिंधिथिबारु बैंक भीतर को अनुमति दिया जाय नथिबार जଣା पड़िछि। प्रति खबर सरकारक बड़ घोषणा चाषी को मिलिबो मोबाइल पई 1500 टंका। सूचना अनुसार गोटे पटे मोदी सरकार नुआ कृषि आईन लागू करी सारा देश में चाषी आंदोलन जारी रखिथिले। अन्य पटे गुजरात सरकार चाषी विकास पई बड़ घोषणा करचंती, कारण चाषी भाई मानकू मागणा स्मार्टफोन देवा पई देवाई प्रत्येक चाषी को 1500 टंका प्रदान करेंगे सरकार, जारी फल चाषी भाई माने मागणारे स्मार्टफोन किनी पारिबे बोली जना पड़ी। आपण फीडबैक निश्चय देबे। गुजरात सरकार भली ओडिशा सरकार मध्य चाषी भाई को मोबाइल किनिबा पई 1500 टंका प्रदान करबा दरकार कि नाही। न्यूज़टी संपूर्ण देखिथिबारु आपण को बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करी शेयर करिवे। समस्ते आज दिनर टॉप न्यूज अपडेट जानि पारि।